हाय फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप सब। देखिए आज मैं एक कीबोर्ड लेके आया हूँ जो मैंने ऑफलाइन परचेज़ किया है। ये देख सकते हैं आप। अगर जो कोई भाई लोग कंप्यूटर कर रहे हैं तो उनके लिए सबसे बेस्ट प्रोडक्ट है। ये प्रोडक्ट कंपनी का है, ये आप देख सकते हैं, इस पर लिखा है। और ये 1 साल की वारंटी के साथ आता है। ये देखो 1 साल की वारंटी लिखा हो उस पर। ये सबसे अच्छा बेस्ट और सस्ता प्रोडक्ट है। तो आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये इसकी डाटा केबल है, ये देखिए काफ़ी लंबी है ये भी। आइए हम इसको टेस्ट करके देखते हैं। ये अलग से OTG लेके आना पड़ता है। ये लगभग 40 रुपये की मिलती है। तो इसको टेस्ट करके देखते हैं कैसे काम करता है। आई होप कि आपको सब कुछ ठीक से दिख रहा हो, क्योंकि यहाँ पे उजाला ज़्यादा है ना, तो इस वजह से शायद लाइटिंग प्रॉब्लम। जी देखिए आपको मैं टाइपिंग करके दिखाता हूँ कुछ भी। नहीं रही। ये देखिए ये अच्छे से वर्क कर रहा है। और इसकी क्वालिटी की बात करें तो ये भी देखना बेस्ट क्वालिटी है। ये आपको लगभग हर दुकान पे मिल जाएगा, क्योंकि ये बेस्ट क्वालिटी है इसकी। देखना ये और यहाँ पर स्टैंड भी है इसको लगाने के लिए, और यहाँ पर एक लाइट भी जलती है, इससे एक और हो जाती है स्टार्ट।